जिस कबूतर को सबने मर चुका समझ लिया था, वो फिर से उड़ान भरने वाला था। एक दिन एक कबूतर उड़ते उड़ते अचानक बीमार होकर सड़क पर गिर पड़ा। तभी वहां से एक दयालु किसान गुजरा। उसने कबूतर को उठाया और तुरंत अस्पताल ले गया। डॉक्टर ने इलाज किया और किसान रोज उसकी देखभाल करता रहा। कुछ दिनों में कबूतर फिर से स्वस्थ होकर उड़ने लगा और जाते जाते किसान के कंधे पर बैठकर उसकी आंखों में आंसू छोड़ गया। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।